So let us revise the concept of degrees of elasticities of demand a little bit. Yesterday we read that different commodities respond differently to change in price. Let us see. Let us say we have five commodities, A, B, C, D, and E. In all the cases, price rises by 20%. ठीक है, सबका प्राइस कितना बढ़ गया? 20% बढ़ गया. ए के केस में प्राइस जब 20% बढ़ा, इसकी डिमांड 20% फॉल हो गई. तो ए की डिमांड क्या होगी? इट इज सेट टू हैव यूनिटरी इलास्टिक डिमांड. ठीक है, यानी जितना परसेंटेज प्राइस में चेंज आएगा, इस कमोडिटी की डिमांड में उतना परसेंटेज चेंज आएगा डिमांड में. ठीक है, सो द कमोडिटी विच इज सेट टू हैव यूनिटरी इलास्टिक डिमांड, इट्स कॉफिशियंट ऑफ इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड विल बी इक्वल टू यूनिटी. बी कमोडिटी के केस में क्या हुआ? प्राइस 20% बढ़ी, इसकी डिमांड 40% कम हो गई. डिमांड ने बहुत ज्यादा रिस्पॉन्ड किया, रिएक्ट किया. इस कमोडिटी की डिमांड को क्या कहेंगे? रिलेटिवली इलास्टिक डिमांड और ग्रेटर देन यूनिटरी इलास्टिक डिमांड और सिंपली इलास्टिक डिमांड. इन दिस केस कोफिशिएंट ऑफ ईडी विल बी ग्रेटर देन 1. सी कमोडिटी के केस में क्या हुआ? प्राइस 20% बढ़ा, डिमांड सिर्फ 10% कम हुई. ठीक है, यानी डिमांड ने ज्यादा रिस्पॉन्ड नहीं किया. तो इस केस में इसकी डिमांड क्या होगी? इनइलास्टिक, रिलेटिवली इनइलास्टिक और लेस देन यूनिटरी इलास्टिक एंड कोफिशिएंट विल बी लेस देन 1. लेट अस टेक द केस ऑफ ई कमोडिटी फर्स्ट. प्राइस rises by 20%, but demand does not react. Demand remains the same. Demand kam nahi hui price ke badhne se. This commodity is said to have perfectly inelastic demand. React nahi kiya demand ne, to inelastic hui na, bilkul react nahi kiya, perfectly inelastic. In this case elasticity of demand will be equal to 0. Can you tell me any commodity in case of which demand is perfectly inelastic? वैसे ये perfectly elastic और perfectly inelastic जो हैं, ये जो दोनों situations हैं, ये unrealistic हैं. ठीक है, लेकिन फिर भी कोई एक hypothetical है. फिर भी अगर एग्जाम्पल आपसे पूछा जाए, यहाँ परफेक्टली इनइलास्टिक या रिलेटिवली इनइलास्टिक की, दैट इज नेसेसिटीज ऑफ लाइफ, असेंशियल्स जिनके बिना हम सर्वाइव नहीं कर सकते. सॉल्ट इज एन असेंशियल, सॉल्ट एक असेंशियल कमोडिटी है. तो अगर सॉल्ट का प्राइस बढ़ेगा तो आप घर में सॉल्ट कम नहीं लाओगे, नहीं लाओगे ना, उसकी डिमांड विल रिमेन द सेम. ठीक है, so demand for necessities is said to be perfectly inelastic. Beta mask pehno. All right, so let us discuss the case of commodity D. ye humne abhi kal nahi kiya tha. Perfectly elastic demand, likh lo, perfectly elastic demand. It refers to a situation, perfectly elastic demand, it refers to a situation when at existing price the demand for commodity is infinite, and
a slightest increase in price of the commodity causes the quantity demanded of the commodity causes the quantity demanded of the commodity to fall to zero causes the quantity demanded of the commodity to fall to zero. So बेटे perfectly elastic demand क्या situation है? ये वो situation है जब existing price पर demand infinite रहती है और अगर price जरा सा बढ़ जाए तो demand गिर के एकदम zero आ जाती है. ठीक है, so which means when with no change in price demand changes infinite times. So in this case let us say there is no change in price, demand still changes, let us say 80%. Anything divided by zero is infinity. So the coefficient of elasticity of demand here will be infinity. Clear? अब मुद्दा क्या रह गया, इसका डिमांड कर्व कैसा होगा? ये नेगेटिवली स्लोप नहीं हो सकता. क्यों? नेगेटिव स्लोप तब होता है जब प्राइस के बढ़ने से डिमांड कम और प्राइस के कम होने से डिमांड बढ़ती है. इस केस में तो डिमांड प्राइस चेंज नहीं हो रहा और डिमांड इतना ज्यादा रिएक्ट कर रही है. So let us see what will be the demand curve of this commodity, that is commodity D, which is having perfectly elastic demand. Here we are taking quantity demanded, here we are taking price. The demand curve of this commodity will be like this, straight line parallel to x axis. Isko naam de dete hain PD, kyunki ye wala point jo hai price axis par aa gaya. और डिमांड कर्व बताना है तो इधर मैंने डी लिख दिया, डीडी की जगह पीडी लिख दिया. हॉरिजॉन्टल कर्व भी इसको कहते हैं, हॉरिजॉन्टल है ना ये, इन इलास्टिक का वर्टिकल था. ठीक है, इसका क्या है, हॉरिजॉन्टल है. अब देखो ओपी प्राइस पर डिमांड ओएम भी हो सकती है, ओएम वन भी हो सकती है, ओएम टू भी हो सकती है. Which means at existing price demand is infinite. और कहीं डिमांड जरा सी बढ़ गई, अब जरा सी को लिटिल इंक्रीज को हम डायग्राम से शो नहीं कर सकते. ठीक है, सो लेट अस अज्यूम प्राइस जरा सी बढ़ गई, डिमांड विल फॉल टू जीरो. मतलब इन आइदर केसेस डिमांड एक्सट्रीम है, प्राइस जरा सी कम हुई डिमांड बहुत ज्यादा बढ़ जानी है, प्राइस जरा सी बढ़ी डिमांड जीरो हो जानी, जीरो. ठीक है, यहां पे जरा सी कम हुई वो हम शो नहीं कर सकते, तो हमने कह दिया एग्जिस्टिंग प्राइस पे डिमांड इनफिनाइट है और जरा सी प्राइस बढ़ी डिमांड विल फॉल टू जीरो. क्लियर, सो दिस टाइप ऑफ curve is known as perfectly elastic demand curve. Clear? And in this case coefficient of elasticity of demand will be infinity. So far we have done 5 degrees of elasticity of demand. Agar main aapko ek diagram bana do aur usme मैं सारे के सारे आपको कर्व्स बना दूं तो इट विल बी लाइक दिस. जस्ट अ रीकैप ऑफ व्हाट वी हैव डन सो फार, विच कर्व इज दिस? यस, परफेक्टली इन दिस केस ईडी विल बी इक्वल टू जीरो. व्हाट कर्व इज दिस? परफेक्टली इलास्टिक. Here ED will be infinity. This
ED equals 1. This perfectly, it is relatively elastic, where ED is greater than 1. And this inelastic, ED less than 1. ठीक है, आपको आ सकता है एमसीक्यू में कोई भी एक कर्व आ सकता है, ठीक है, या ऐसे आ सकता है दो कमोडिटीज हैं ए एंड बी, इसका ईडी है 2, इसका ईडी है 3, इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड, दोनों की डिमांड इलास्टिक है, या ए'स डिमांड इज इलास्टिक एंड बी'स डिमांड इज इनइलास्टिक, चार ऑप्शंस हैं, ए'स डिमांड इज इलास्टिक, एक एमसीक्यू है सॉल्व कीजिए, ईडी ऑफ ए कमोडिटी इज 2, ईडी ऑफ बी कमोडिटी इज 3, ठीक है, आपको चार ऑप्शंस दिए हैं इसके बेसिस पर, पहला ऑप्शन डिमांड ऑफ ए इज इलास्टिक एंड ऑफ बी इज इनइलास्टिक, ऑप्शन बी डिमांड ऑफ बी इज इलास्टिक एंड ऑफ ए इज इनइलास्टिक, सी डिमांड ऑफ बोथ ए एंड बी इज इनइलास्टिक, बी डिमांड ऑफ बोथ ए एंड बी इज इलास्टिक, बी आपने बी बोला, ये डी, विच मीन्स डिमांड ऑफ बोथ ए एंड बी इज, वाई हाउ कुड यू जज इट, द कोफिशिएंट ऑफ इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड इन बोथ द केसेस इज ग्रेटर देन यूनिटी, ओके, विच वन इज मोर इलास्टिक, A or B? B is more elastic than A. ठीक है? Okay, another question. ED of A is equal to -2. ED of B is equal to -3. करेक्ट स्टेटमेंट आपने ढूंढनी है, डिमांड ऑफ ए इज इलास्टिक, बी इज इन इलास्टिक, डिमांड ऑफ बी इज इलास्टिक एंड दैट ऑफ ए इज इन इलास्टिक, ए इज मोर इलास्टिक देन बी, ए इज डिमांड, ठीक है, और B's demand is more elastic than A. C option, क्योंकि आपका मैथमेटिक्स बहुत स्ट्रॉन्ग है, आपने बचपन से ही पढ़ा हुआ है कि 3 is greater than 2, but -3 is less than -. इसी बेसिस पे आपने कहा, ठीक है, मैथमेटिकली इट इज करेक्ट, बट here the answer is wrong. Reason. Minus जो elasticity of demand में होता है, that does not affect the magnitude of elasticity of demand. Getting my point? बेटे अगर किसी भी word पे कोई problem आती है तो सिर्फ सिर नहीं हिलाना, पूछना है. Negative sign, जब हम इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड के कोफिशिएंट के साथ नेगेटिव साइन डालते हैं, इट सिंपली इंडिकेट्स दैट देयर एग्जिस्ट्स नेगेटिव रिलेशनशिप बिटवीन प्राइस एंड क्वांटिटी डिमांडेड. नेगेटिव साइन की सिर्फ यही इंप्लीकेशन है कि ये बताता है
के प्राइस और डिमांड में इनवर्स रिलेशन है. गेटिंग माई पॉइंट? इससे इसका मैग्नीट्यूड इफेक्ट नहीं होता. मैग्नीट्यूड मतलब यहां पे -3 -2 से कम नहीं हो जाएगा, क्योंकि माइनस को जब भी आपने कोफिशियंट्स कंपेयर करने हैं आप माइनस साइन को इग्नोर करेंगे. यू जस्ट कंपेयर देयर वैल्यूज. इज 3 less than 2? 3 is greater than 2. तो आपने ये देखा, माइनस इंडिकेट्स ओनली नेगेटिव रिलेशनशिप. आई विल गिव यू वन एग्जाम्पल. आप देखो ये 2 और 3 हम देखते हैं कैसे आया. दो कमोडिटीज हैं ए और बी. ए का प्राइस 10% बड़ा, बी का प्राइस भी 10% बड़ा. एज ए रिजल्ट इसकी डिमांड 20% कम हो गई. ठीक है, कम हुई है तो मैं माइनस लिख दूं, फॉल्स. और इसकी डिमांड 30% कम हो गई तो मैंने माइनस लिखा. इसकी इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड, परसेंटेज चेंज इन क्वांटिटी डिमांडेड ओवर परसेंटेज चेंज इन प्राइस कितनी आई. इसके केस में -3, विच इज मोर इलास्टिक, बी, क्योंकि 10% प्राइस में चेंज आने से इसकी डिमांड में ज्यादा चेंज आया, इसमें कम आया. ठीक है, माइनस से कोई फर्क पड़ा? माइनस इज इंडिकेटिंग व्हाट? नेगेटिव रिलेशन. अगर इसके बढ़ने से ये भी बढ़ जाता तो ये प्लस हो जाता, पर क्योंकि कम हुआ है तो हमने इस माइनस साइन कर दिया. तो माइनस क्या इंडिकेट करता है? नेगेटिव रिलेशन. लिख लो चाहे, नेगेटिव साइन इंडिकेट्स, नेगेटिव साइन इन ईडी इंडिकेट्स नेगेटिव रिलेशनशिप. इट डज नॉट अफेक्ट मैग्नीट्यूड, इंडिकेट्स नेगेटिव रिलेशनशिप बिटवीन प्राइस एंड डिमांड. इट डज नॉट affect the magnitude of elasticity of demand. ठीक है, is it clear? Everyone this side? Clear बेटे? Okay. Next, methods of measuring elasticity of demand. Methods of measuring elasticity of demand. But there are different methods of measuring elasticity of demand. We have in our syllabus only one method, that is percentage or proportionate method. Percentage, also known as proportionate method. This method is given by an economist, Dr. Alfred Marshall. ठीक है, अकॉर्डिंग टू दिस मेथड इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड इज मेजर्ड बाय यूजिंग द फॉलोइंग फॉर्मूला. एनीवन, एनी गेसेस? नो गेस? सोचा करो, पहले ही नहीं हाथ हथियार डाल दिया करो. दिमाग यूज करोगे तो दिमाग आंसर देगा. गलत बोल दोगे कोई बात नहीं.
percentage method. Percentage change in quantity demanded upon percentage change in price. Values put kar do, elasticity of demand aa gayi, isn't it? If answer comes out to be one, demand is said to be unitary elastic. If answer comes out to be greater than one, elastic demand. If answer comes out to be less than one, if answer comes out to be zero, perfectly inelastic. If answer comes out to be infinity, perfectly elastic. ठीक है, but sometimes you're not given the data in percentage. You are given data in the form of demand schedule. के भी price इतनी है तो demand इतनी हो गई. Units, absolute values given है. Percentage में data नहीं given, absolute values given है. के price 5 रुपए है, demand 10 units है. Price 10 रुपए होगी, demand 5 units होगी. उस केस में हम कैसे find out करेंगे? We will be converting this, or we will be expanding this formula further. Percentages भी निकाल सकते हैं, लेकिन कई बारी आपको 3 values गिवन है, ठीक है, P गिवन है, P1 गिवन है, Q गिवन है, Q1 नहीं गिवन है, और ED गिवन है, तो उस केस में क्या करोगे? ठीक है, तो इसीलिए आपको एक दूसरा फॉर्मूला प्लान बी रेडी होना चाहिए आपके पास. ठीक है, व्हाट इज दैट? इट इज नथिंग, यू जस्ट हैव टू पुट. कैसे परसेंटेज कैसे निकालोगे? आपने कहा आपके पास शेड्यूल है, वही मैं बता रही हूं. डिमांड शेड्यूल है, दिस इज डिमांड शेड्यूल. यस, हियर वी टेक प्राइसेस, हियर वी टेक पहले प्राइस को पी, इनिशियल प्राइस को पी कह दे, न्यू प्राइस को P1 कह दे, इनिशियल डिमांड को क्यू कह दे, न्यू डिमांड को Q1 कह दे. हाउ विल यू फाइंड आउट परसेंटेज चेंज इन क्वांटिटी डिमांडेड? Q1 माइनस Q ओवर Q इनटू 100, ऐसी करेंगे तो निकाल लो ऐसी. Q1 माइनस Q ओवर Q इनटू 100. ये कैसे फाइंड आउट करेंगे परसेंटेज चेंज इन प्राइस? P1 माइनस P डिवाइडेड बाय P इनटू 100. बेटे आपके मार्क्स आए थे 20, फिर आए 25, कितने परसेंट इंक्रीज हुआ? 5%. कैसे पता चला 5%? 5 मार्क्स बढ़े, 5% तो नहीं है. परसेंटेज कैसे निकालते हैं? कितना चेंज आया 5 मार्क्स का? पहले कितने मार्क्स थे? तो 5 डिवाइडेड बाय 20. परसेंटेज में कन्वर्ट करना है तो 100 से मल्टीप्लाई. तो कितने परसेंटेज चेंज आया? 5 into 5 25%. 5% नहीं आया, 5 नंबर्स का चेंज आया, लेकिन कितने परसेंट मार्क्स चेंज हुए वो आपको ओरिजिनल से डिवाइड, मार्क्स से डिवाइड करके और 100 से मल्टीप्लाई करके आते हैं. तो यहां पर भी हमने ऐसे किया. हाउ मच चेंज इन प्राइस इज देयर? P1 माइनस P ओवर P इनटू 100. गॉट इट? वैल्यूज पुट कर दी, 100 100 कट गया. वी आर लेफ्ट विद, लिखते जाओ ये साथ साथ बेटे. वी आर लेफ्ट विद ED इक्वल्स Q1 माइनस Q अपॉन Q. इसका मैं मल्टीप्लिकेटिव रेसिप्रोकल ले सकती हूं, इसको उलट करके लिख दो तो क्या आएगा? इनटू पी ओवर P1 माइनस P, ऐसे आएगा. अब बीच में ये मल्टीप्लिकेशन का साइन है तो मैं इन दो फिगर्स को इंटरचेंज कर सकती हूँ. प्लस का होता तो नहीं कर सकती थी ना, 3 into 2 या 2 into 3 makes no difference. So
I am writing it as Q1 minus Q, P1 minus P into P upon Q. मेरे ये करने का मकसद सिर्फ ये है कि मैं चेंज वाली फिगर्स एक तरफ ले आऊं और कुछ नहीं. आप इस पे भी वैल्यूज पुट करोगे तो भी आंसर आपका सेम आएगा. ठीक है, अगर मैं ये भी इट्स ओके, यहां तक भी ठीक है, ये भी फॉर्मूला आ गया आपका. अगर आप इसकी जगह डेल्टा लिख दो, डेल्टा क्यू ओवर डेल्टा पी इंटू पी ओवर क्यू, ये भी फॉर्मूला लर्न कर सकते हो. और यहां पे मैं माइनस साइन डाल रही हूं ब्रैकेट में, व्हाट डज इट इंडिकेट? नेगेटिव रिलेशन. ठीक है, एनीवन हैविंग एनी डाउट्स?